ટોક્યો ખાતે ઓલિમ્પિક્સ ગેમ્સનો આરંભ થઈ ગયો છે અને ભારતમાં પણ ખેલાડીઓએ ભારતને ગૌરવ આપવા માટે ભાગ લીધો છે આવા તમામ ખેલાડીઓનો જુસ્સો વધારવા માટે આજે સુરત ખાતે યુથ નેશન સંસ્થા દ્વારા એક અનોખા કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું યુથ નેશન સંસ્થાના સંસ્થાપક વિકાસ દોસેએ જણાવ્યું હતું કે ઇન્ડોર સ્ટેડિયમ પાસે આવેલા એથ્લેટિક ખાતે આયોજિત આ કાર્યક્રમ હિન્દુસ્તાન દેખરા એક ખ્વાબ હમ હોંગે કામયાબના નામ આપ્યું છે

हम ये मानते हैं कि मेडल्स एक जगह है पर नेवर गिविंग अप एटीट्यूड जो इंडियन कंटिजेंट का इस ओलंपिक्स में दिख रहा है इससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा आगे चलने के युवाओं को इसके लिए हमने एक छोटा सा कार्यक्रम रखा था चेयर फॉर इंडिया के लिए हमारा एक स्लोगन है हिंदुस्तान देख रहा है एक एक वक्त हम होंगे टाइम यू पी जो एक एन सूरत का है ये यू पेशिय बेसिकली एंटी ड्रग्स के ऊपर काम करता है और इन्होंने आज जो कार्यक्रम किया है वो इंडियन कंट्रीजिय जो ओलंपिक्स में अपने इंडियन प्लेयर्स जो रिप्रजेंट हो रहे हैं उनको मोटिवेट करने के लिए उनको चेयरअप करने के लिए उनका प्रोत्साहन बढ़ाने के लिए ये कार्यक्रम किया गया है हमारा ऐसा मानना है कि हमें मेडल्स नहीं चाहिए इंडियन कंट्री इंडिया को तो तो जो प्लेयर्स रिप्रजेंट कर रहे हैं वो ही आप अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है पर जहाँ तक हमारे एन का सवाल है जो हम एंटी ड्रग्स का जो हम लोग मोर्चा ले चलते हैं ये हम इसको इससे रिलेट कर रहे हैं हैं। कि कि आप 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 अगर ये सब काम में नहीं आप के नहीं घुसेंगे, घुसेंगे, के के अंदर अंदर तो ऐसे स्पोर्ट आगे बढ़ सकते आपके इतनी क्षमता है इंडिया को इस बहुत बड़े भारत खिला जुस्सा योजना कार्यक्रम ने भाग लीधोशवाड़ा जी टेन फेज